नमस्कार आपण बिग ब्रेकिंग न्यूज भुवनेश्वर उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू साई इंटरनेशनल स्कूल कार्यक्रम में जोग देते उपराष्ट्रपति आसतु आम आपको सुनाइबु कौन कहते वर्तमान वेंकैया नायडू उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट आई रिसीव प्रेसिडेंट्स एंड वाइस प्रेसिडेंट्स द प्राइम मिनिस्टर रिसीव्स प्रेसिडेंट यू माइट हैव सीन ऑन टीवी चाइनीज प्रेसिडेंट केम रशियन प्रेसिडेंट केम पुटिन एंड देन फ्रेंच प्रेसिडेंट केम लोटो इरानियन प्रेसिडेंट केम They were all speaking in their mother tongue and somebody was translating to Narendra Bhai Modi, Prime Minister. Then I asked Sushma Ji se poocha maine, Videsh Mantri Sushma Swaraj Ji se. Kya Sushma Ji, in netavon ko angrezi maloom nahi hai kya? Unhone kaha kuch logon ko maloom hai, magar wo bolte nahi hai, wo apna matru bhasha mein bolna pasand karte hai, aisa kaha unhone. I will tell you an interesting thing. I had an occasion to meet the Iranian president. When we meet somebody, you are briefed by the External Affairs Ministry and also you go through the biodata. He did a PhD in English in London. So I thought this great man is going to speak in English. When I spoke to him, he was speaking in Persian, there is a translation. So that is the spirit. We must also follow that we should speak our mother tongue, we should promote our mother tongue and education, basic education must be in mother tongue. And then you learn as many languages as possible. This is third. The fourth thing is motherland, the country which has given you beautiful opportunity, the state which has given you beautiful opportunity, Odisha or the Bharat, India. You should always remember and grateful to your country, whatever may be your language, alag bhasha, alag vesh, phir bhi apna ek desh, vividhata mein ekata, Bharat ka visheshata, ye hamesha yaad rakhna chahiye. And we must also remember, irrespective of caste, creed, sex, religion and region, India is one. We are one nation, one people, one country. Anything happening to Kashmir, up to Kanyakumari, everybody should speak in one voice. Whenever army, whenever our brothers in the armed forces, they do something great to the country, we must stand by those people, say, Jai Jawan. And if whenever something great is achieved by our farmers, we must say, Jai Kisan. When our scientists have done something great, today also something great is going to happen. I think it is happening. PSLV, our ISRO, they are launching satellites. Satellites, when I was coming here, the process is on for different countries. When they achieve something, one day, they have sent 104 satellites in one day. That is the greatness of India. It happened earlier. And recently you heard the Prime Minister saying about making that announcement. About missiles, satellite. So all these things, then we must say, Jai Vignan. Jai Jawan, Jai Kisan, Jai Vignan. When you say Bharat Mata ko Jai Ho, not to that photo of Bharat Mata. There is no Bharat Mata there, one symbol. When you say Vande Mataram, all 130 crore people ko Jai Ho, then only Bharat Mata ko Jai Ho hoga. That is the philosophy. So we must have that national outlook and national spirit. And fifthly, not lastly, fifthly, Guru. You should always remember the Guru who taught you basically. Guru means Jnan Dene Wale Hai. Jnan Dene Wale Hai. Hamesha Guru ko yaad rakhna chahiye. Aajkal kuch kahte, kuch log kahte, sir, kya jarurat hai Guru ka? Kya jarurat hai? Google aya. Google aya, achha hai. अगर मैं आपको बताना चाहता हूं गूगल में भी कुछ रिपेयर आए तो गुरु को बुलाना पड़ेगा सो गूगल कैन नेवर रिप्लेस गुरु प्लीज रिमेंबर गुरु शुड बी रिमेंबर्ड फॉर एवर ऑल दीज फाइव थिंग्स आर वेरी मच इंपॉर्टेंट माय डियर फ्रेंड्स एंड देन प्रमोटिंग लाइफ स्टाइल वी मस्ट गो बैक टू अवर ओल्ड लाइफ स्टाइल इट्स बिकमिंग मेकानिकल नाउडेज मेटीरियलिस्टिक दैट्स नो गुड एट ऑल आप शुणुले उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू साई इंटरनेशनल स्कूल एक कार्यक्रम में जोग देते उपराष्ट्रपति एवं अभिभाषण रखुं देखा निर्वाचन संपर्कित खबर जगतसिंहपुर बीजेडी रे विद्रोह जगतसिंहपुर विधानसभा आसन रे प्रसाद मुदुली प्रार्थित्व को तीव्र विरोध लगातार द्वितीय दिन धरी आंदोलन जारी रखी विजु और युव छात्र जनता दल आज शताधिक कर्मी विजु पटनायक छक टायर जाली रास्ता रोक करने सहित प्रशांत मुदुली बैनर पड़ते
प्रशांत को टिकेट बदलाई जिला विजु युव जनता दल सभापति अमरेन्द्र दास को टिकेट दिया जाऊ बोली आंदोलनकारी माने दावी करिसेंति। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक टिकेट नहीं पुनर्विचार करने को दावी करिसेंति। अमरेन्द्र दास टिकेट कटिबा पछरे बीजेडी जिला सभापति विष्णु दास को मध्य दायी करुछंति अमरेन्द्र समर्थक। तो जगत सिंहपुर बीजेडी रे तीव्र विरोध गोष्ठी कंदल विद्रोह देखा मिली। जो भाई भाव में प्रशांत मुदुली प्रार्थित्व को लेकिन रास्ता कोल्हैंट विजु युव छात्र जनता दल कर्मी माने अधिक अपडेट पाए सहित फोन लाइन में जोड़ी होती आम जगत सिंहपुर प्रतिनिधि पिनाकी महांती। पिनाकी जो भाई भाव में प्रशांत मुदुली प्रार्थित्व को नहीं जगत सिंहपुर बीजेडी रे विद्रोह देखा मिली तो तार समाधान पर वर्तमान सुधा दल पक्ष किसी उद्यम करना से भाव स्थित जारी रही। प्राय एक घंटा रास्ता जो जनसाधारण को रास्ता छाड़ी कारण जेहतु जनसाधारण से निर्वाचन जनप्रतिनिधि हम चाहते तेणु जनसाधारण को हरियाणा करने को चाहू ना से रास्ता छाड़ी मैंने केवल रास्त बस रास्ता किसी छाड़ कि रास्ता पार्श्व बस विक्षोभ कर मुख्य कथा हूँ जी जो टिकेट दि जाएगी प्रशांत मुदुली जी बालिकुदा एसम विधायक थे ये जगह जगत सिंहपुर आसन को टिकेट दिखाई तेज संपूर्ण भाव विरोध करुव छात्र जनता दल जी प्रेसीडेट अच्छा अमर अमरेन्द्र दास को जी दावीदार अच्छे कारण से दीर्घ दिन संगठन ना तेनाली टिकेट ना बर्तमान इसमें गतकाली कलेज छक थाना छक विजु पटनायक छक पाखे टायर जाए कृषक दुर्गा कर रास्ता करते आज से जो विजु पटनायक छक पाखे टायर जाए जो प्रशांत मुदुली बैनर पड़ा कृषक दुर्गा दाह करने सहित सीधा सड़क भाव से दायी करते जो रही आमर नवीन पटनायक जो जो कर्मचारी मैंने संपुक्त अच्छे कारण कौन घटना नवीन पटनायक कान को जाऊ नहीं तेनालीरें किसी से अर्थ कारबार कराफल कि टिकेट मिलला ना तेणु यह पुनर्विचार कराऊ जिला सभापति विश्वास को किसी बात दायी करते सी ठीक भाव प्रोजेक्ट करना दायी करते पुनर्विचार करा न जाए तो आगामी दिन में विजु जनता दल से समूह इस्तफा देते परवर्ती पदर हो स्वाधीन प्रार्थी मैदान को आने कर्मी मैंने बर्तमान प्रकाश कर तेनाकि प्रसंग में जगत सिंहपुर बीजेडी जिला सभापति हूँ बा निजे खोद प्रशांत मुदुली से किसी प्रतिक्रिया मिलला कि ना देखो समस्त बर्तमान प्राय टिकेट जो कसरत चल दिन समस्त भुवनेश्वर अच्छा तो से बाबद प्रशांत मुदुली सहित सीधा सड़क कथा है जो समर्थक जो निज पाख लोक अच्छा कर्मी मान जहां शुणा कथा से चाहू नी जगत सिंहपुर प्रत्येक कारण जगत सिंहपुर आसन रुह लोक भी विरोध कर जगत सिंहपुर विजय संभावना नहीं बोली से मैं आगे स्पष्ट करूँ कौन उपाय कहीं टिकेट दि जाए कौ पर टिकेट दिया जाए बर्तमान पुनर्विचार कर दल गोटे आसी समय आसी पुनर्विचार कर जगत सिंहपुर विजु जनता दल जो गोष्ठी कंत्र बर्तन देखा देना कि जो असत देखा निश्चित भाव आगामी दिन प्रतिफल दब अपरपक्ष जो जिला सभापति क्या कहते विश्वनाथ सी बर्तमान तीर्तल आसन से टिकेट मिली कि सी बर्तमान भुवनेश्वर अच्छा से बाबत में कौन सहित प्रतिक्रिया देना कारण सी हाथ में कथा नुह जहां से निष्पत्ति होती कितु सी लबी करते टिकेट देखते से कहते कि कौन से टिकेट मिलला यही भी बर्तन गोटे संपूर्ण भाव गोटे कठिन समस्या है जहाँफल की बर्तमान जगत सिंहपुर विजु जनता दल में जगत सिंहपुर विधानसभा आसन गोटे अड़ुआ परिस्थिति सृष्टि होती अनुरूप भाव देखा
ओके अड़ुआ परिस्थिति सृष्टि करिबा निश्चित रूपे जगत सिंहपुर विजु जनता दल पाई जदि एभली स्थिति आगुको लागि रहे बहुत बहुत धन्यवाद पिनाकी सूचना पाई पिनाकी महांती आम प्रतिनिधि जो मिलवा पर सूचना दूसरे जदि रास्ता रोक हटि जाइछंती असंतुष्ट बीजेडी कर्मी माने किंतु से माने आंदोलन जारी रखिछंती एवं जोरदार विरोध करछंती प्रशांत मदुलिंग प्रार्थीत्व को प्रशांत मुदुली को चेंज करा जाए एटी अमरेंद्र दास को टिकट दिया जाए अमर दाबी तुरंत तो चेंज करा जाओ नरे जड़ा पड़ा हबो लॉ एंड ऑर्डर सृष्टि हबो विजु जनता दल रो हमें समस्त समूह भाव रे इस्तफा देबु एवं बीएस मेंबर साउंड चिलर सरपंच जिला परिषद समस्त हम संगे अछंती विजु जनता दल एटी लोप पाइबो अनुरोध करछु नवीन पटनायक को आमे दल रे एत वर्ष ला पड़छु अमर गोटे पिला 20 वर्ष ला खटुची खटिकिरी कोन लास्ट मोमेंट रे पाइला आमे जे पर्यंत टीटूर फाइनाल नई अमरेन्द्र दास से पर्यंत आम एम जालू एमती जगत सिंहपुर ब्रेक कर रखू सब जनसाधारण पाद तले पड़ू आम टीटू खटी उचित मूल्य दि जाऊ आज दिनिकिया ओडिशा गस्तर आसुछन्ति बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह आज ओडिशा से दुईट निर्वाचन सभार जोगदेवे दिन 11:30 गजपति पारलाखेमुंडी काशीनगर ब्लक सीधा बड़ंगा पड़िया रे विजय संकल्प समावेश रे जोगदेवे शाह गजपति पर नवरंगपुर जीवे शाह दिन गोटारे उमरकोट रे विजु पटनायक स्टाडियम रे एक समावेश रे उद्बोधन देवार कार्यक्रम रही छि हजार हजार बीजेपी कर्मी और वोटर को शाह देवे विजय मंत्र बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष गस्त कार्यक्रम में सामिल हेबे केन्द्रमंत्री ज्वेलराम धर्मेन्द्र प्रधान राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बैजयंत पंडा वरिष्ठ नेता दामोदर राउत ओडिशा प्रभारी अरुण सिंह भली हेवी वेट शाह गस्त को दृष्टि रखि जिला पुलिस प्रशासन पक्ष समस्त प्रस्तुति शेष होई छि संपर्क में अधिक अपडेट पाई आम सहित जोड़ी होती गजपति पारलाखेमुंडी काशीनगर ब्लक सिध बड़ंगा पड़िया आम प्रतिनिधि शक्तिधर राजगुरु शक्तिधर जानवाक चाहबू जे शाह जो गस्त रही ठीक निर्धारित समय शाह पहुंचा विलंब घटिपे बर्तमान से किभली रही परिवेश देखो सत्य साई आम बर्तमान अच्छु गजपति जिला काशीनगर ब्लक सीधापड़ निर्वाचन सभा स्थल अच्छु जोटि की आज सका जेहेतु अमित शाह बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष आमित शाह आसमें बीजेपी कर्मी मध्य बे उत्साह रही सका लोकर समागम होगा आस लगला निर्वाचन सभा को जहाँ सूचना रही अमित शाह सहित ओडिशा प्रभारी अरुण सिंह आसत केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान आसुच्च ज्वेलराम आसमान सभास्थल आसी पहुंच सारी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जी अच्छा बैजयंत पंडा और पूर्वतन मंत्री दामोदर राउत आसी पहुंच सारी तो निश्चित भाव कर्मी जदि आप देखिए सीधा सड़क आम देखा कर्मी मध्य बेस उत्साह रही कारण ये के नारायण राव जी कि बीजेपी प्रार्थी अच्छा पारलाखेमुंडी विधानसभा आसन आ भृगु बक्सीपात अच्छा ब्रह्मपुर लोकसभा आसन तो उभयों पर प्रचार कार्य आसमित शाह और अन्य वरिष्ठ नेता मैंने समस्त गोटे जो बीजेपी नारा रही फिर एक बार मोदी सरकार बदलो राज्य सरकार यही नारा को लेकिन नेता मैंने जिते बर्तन बहुत भाव प्रचार करमी उत्साह रही कारण बर्तमान अमित शाह जो टार्गेट था 120 प्लस जो मिशन था से मिशन को पूरा परिपूर्ण करने बर्तन नेता कर्मी समस्त एका सा लगि पड़ते कितु जदि देखा यठार मोहना और जो अच्छी पारलाखेमुंडी दुईट विधानसभा आसन अच्छी उभय विधानसभा आसन उभय जदियों मोहना बीजेडी हाथ थिला और पारलाखेमुंडी कांग्रेस हाथ थिला वर्तमान पारलाखेमुंडी विधानसभा आसन में चतुर्मुखी प्रतिद्वंदा हाबा जाउछि के नारायण राव जी बीजेडी रे पूर्वरु विधायक थिले से बर्तमान दल छाड़ी बीजेपी रे जोग देछन्ति और ताको बीजेपी प्रार्थी करिछि तो निश्चित भाव बर्तमान समस्त गोटे उत्साह रही उद्दीपना रही आज से समय अपेक्षा कि समय भितर जहाँ सूचना रही धर्मेन्द्र प्रधान और ज्वेलराम आसी पहुंचे और ठीक 11:50 समय आसी पहुंचा पर 12 समय सभा आरंभ हो एक घंटा अर्थात 50 समय गोटे सभा यू अमित शाह निर्वाचन सभा उद्बोधन देवा पर पुणी फेरी नवरंगपुर अभिमुखे शक्ति साई बहुत बहुत धन्यवाद शक्तिधर सूचना पाई शक्तिधर राजगुरु आम प्रतिनिधि जो भाव में सूचना दूसरे काशीनगर ब्लक सिध बड़ंगा पड़िया समावेश स्थल जोटि की किसी समय पर आसी पहुंचे बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह एवं बहु संख्यार बीजेपी कर्मी से उपस्थित हो सारे एठार उमरकोट अभिमुखे बाहर जी अमित शाह तो विजु बीजेपी कर्मी एवं नेता मध्य उत्साह अमित शाह गस्त को लेकिन ओडिशा एथर सरकार गढ़ बीजेपी न्यूज 18 रा एजेंडा इंडिया कार्यक्रम में जोगदे यह बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह पश्चिम बंगाल में आम अति कम 23 सीट जितबू उत्तर पूर्व में आम अधिक आसन जितबू बोली
ଶାହା କହିଛନ୍ତି। ସେପରି ଉତ୍ତର ପ୍ରଦେଶରେ ସିଟ୍ କମ୍ ହେବାର ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁନାହିଁ। 73ରୁ 74 ସିଟ୍ରେ ଜିତିବୁ ପଛେ 73ରୁ 72 ହେବ ନାହିଁ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ବିଜେପି ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ। ଖାଲି ସେତିକି ନୁହେଁ, ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ, ଓଡ଼ିଶା, ଉତ୍ତର ପୂର୍ବରେ ଆମର ଆସନ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିବ ବୋଲି ଶାହା କହିଛନ୍ତି। मगर मैं देश भर में चुनाव की घोषणा के पहले पूरे देश के हर राज्य में जाकर आया हूं। कश्मीर से कन्याकुमारी और कामरूप से लेकर कच्छ तक पूरे देश में 138 जिलों का मेरा दौरा हुआ है। मैं नहीं मानता कहीं पर कम होगा, मगर हो भी गया तो बहुत सारे क्षेत्र हैं। नॉर्थ ईस्ट में हम हमारी टैली बढ़ाने जा रहे हैं। बंगाल के अंदर लगभग हम हाफ आधे से ज़्यादा सीट जीतकर बाहर आएंगे। उड़ीसा के अंदर भी, आप चौंकेगा मत, मैं बता देता हूं, उड़ीसा के अंदर भी इस बार भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने जा रही है। आज मुझे बोलने में कोई संकोच नहीं। ये सारे क्षेत्र हैं जो भारतीय जनता पार्टी के लिए अपार संभावना लेकर खड़े। जो को सुप्रीम कोर्ट निर्वाचन राजनीति में प्रियंका प्रवेश प्रसंग में शाह कहते हैं यहद्वारा कौन फरक पड़े ना, कारण प्रियंका भद्रा विगत 12 वर्ष धरी निर्वाचन राजनीति में अच्छा प्रति थर जिते निर्वाचन हुए से प्रियंका को यह देखा मिले। उत्तर प्रदेश अमेठी शाह केरल राहुल निर्वाचन लड़ा नहीं चर्चा हो प्रसंगे शाह कहते राहुल के लड़े ता कंग्रेस पार्टी स्थिर करने कि एथर राहुल गांधी अमेठी आसन जितना मुस्किल हो। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस ने प्रियंका जी को भी उतार दिया है, तो इस प्रियंका फैक्टर को आप कैसे देखते हैं? क्या ये सवर्णों का वोट भारतीय जनता पार्टी के लिए काट सकते हैं? प्रियंका वाड्रा जी 12 साल से राजनीति के हैं और हर चुनाव में उनकी एंट्री होती है। हर चुनाव में आप प्रियंका जी गाड़ी में बैठी, दाएं पैर बार रखा, अब उन्होंने पानी पिया, अब उन्होंने लिपस्टिक लगाया, हर चुनाव में आप करते हैं। हमारे लिए कोई नई बात नहीं है, ना उत्तर प्रदेश की जनता के लिए नई बात है। 12 साल से वो चुनाव में है प्रियंका वाड्रा जी, और 12 साल से लगातार आ रही है। अभी 13वां साल है, काउंटिंग के दिन देख लेना। जैसे पिछली बार मोदी जी लड़े थे, इस बारे में आपका क्या कहना है? सीधे साउथ इंडिया गए केरला की तरफ? चलिए, वो चुनाव लड़ रहे हैं और क्यों लड़ा, कैसे लड़ा, उनको एक्सप्लेन करना चाहिए देश की जनता के सामने। और अमेठी इस बार टफ है उनके लिए। पिछली बार 1 लाख के उससे जीते थे, पिछली बार 1 लाख उसके मोदी वेव में 1 लाख के मार्जिन से जीते थे। 4 लाख से 1 लाख पर आए थे। जी जी, तो आपको लगता है कि इस बार 5 साल में उनसे ज्यादा स्मृति जी वहां पर गई हैं और उन्होंने बरोबर मत क्षेत्र का संपर्क बनाकर रखा है। मैं आपको बता देता हूं, अमेठी टफ है। मैं नहीं कहता इसके कारण वो वहां गए हैं, परंतु अमेठी टफ है उनके। जो को न्यूज 18 एजेंडा इंडिया कार्यक्रम में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी मेंट महामेंट नहीं बर्षि अमित शाह कहते वोट बैंक दिन पुराणा हो गला, जनता कहार मालिकाना रे नहंती। यूपी में क्या होगा? महागठबंधन साथ में है। आप मैं जानता हूं आप बार बार बोलते हैं कि केमिस्ट्री जो है अरिथमेटिक से ज्यादा बड़ी होती है, मगर फिर भी जो नंबर हैं, अगर वोट शेयर आप देखें तो सपा और बसपा का अगर आप मिला दें तो अरिथमेटिक उनके साथ है। देखिए, 5 साल में देश की राजनीति के अंदर एक मूलभूत परिवर्तन आया है राहुल जी। आप सबको भी समझना पड़ेगा, देश के इलेक्शन के एनालिसिस करने वाले लोगों ने भी इसको समझना पड़ेगा। अब कोई वोट बैंक का मालिक नेता होता है वो दिन लद गए हैं कि दो नेता इकट्ठा हो जाए तो वोट बैंक भी इकट्ठा हो जाएगी। आप वोट बैंक को मलकियत अपनी समझो, ये दिन लद गए हैं। अब मतदाता स्वयं निर्णय करता है, स्वयं फैसला करता है उसके भले में कौन सी सरकार है, देश के भले में कौन सी सरकार है, देश की सुरक्षा के लिए कौन सी सरकार कटिबद्ध है, देश में करप्शन को उखाड़ फेंकने के लिए कौन की सरकार कटिबद्ध है। वो बात को मतदाता समझता है और वो अपना वोट देता है। ये जो दो पार्टियां इकट्ठा हुई इसलिए स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, वो तब होता था जब वोट बैंक की पॉलिटिक्स चलती थी और वोट बैंक नेताओं की मलकियत हुआ करते थे। आज वोट बैंक नेताओं की मलकियत नहीं है, मतदाता अपने वोट का मालिक खुद है, वो ही फैसला करे। न्यूज 18 एजेंडा इंडिया कार्यक्रम में जोगदे अयोध्या प्रसंग में मत रखते बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह। अयोध्या प्रसंग में शाह कहते सेठे राम मंदिर प्रतिष्ठा हो बीजेपी वैचारिक मत, ए कौन प्रकार द्वंद्व ना, राम मंदिर प्रतिष्ठा नहीं बीजेपी प्रतिश्रुतिबद्ध रही। किंतु विरोधी स्पष्ट करतु अयोध्या से राम मंदिर चाहते कि नहीं। राम जन्मभूमि का मुद्दा भारतीय जनता पार्टी के लिए कमिटमेंट था, है और जब तक नहीं बनेगा रहेगा। भारतीय जनता पार्टी चाहते उसी जगह पे
भव्य राम मंदिर जल्द से जल्द बनना चाहिए। कोर्ट के अंदर कार्यवाही चल रही है, हम राह देख रहे हैं, मगर हमारा स्टैंड क्लियर है, हम इसको विवादित भूमि नहीं मानते। पर पहले हम मानते हैं कि वही राम जन्मभूमि का भव्य मंदिर रामलला का बनना चाहिए। अब विपक्ष ने स्टैंड क्लियर करने की बारी है, वो देश की जनता के सामने स्पष्ट कर दे, चाहे कांग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो, तृणमूल कांग्रेस हो, कम्युनिस्ट हो, चंद्रबाबू जी हो, कि वो राम मंदिर वहां चाहते हैं या नहीं चाहते। मैंने स्पष्ट कर दिया देश की जनता के सामने कि हम चाहते हैं कि वही राम मंदिर बने, और इसमें भारतीय जनता पार्टी में वैचारिक दुविधा जरा भी नहीं है, तिल मात्र की भी नहीं। एजेंडा इंडिया कार्यक्रम रे सहा कहिसंती जे बीजेपी पई देशर सुरक्षा सबुठु आगरे, विगत पांच वर्ष रे सबुठु अधिक आतंकवादी को निपात करा जाय छी। मीडिया रिपोर्ट आधार रे बालकोट आक्रमण रो संख्या दे जायतिला, पाकिस्तान माटी रे पसी एयर स्ट्राइक करा जिबा परे सारा विश्व भारत सहित रही छी। देशर जवान को ऊपर संदेह करि हेबनि, हमर जवान केबे भी मिछ कहंती नाही बोली सहा कहिसंती। से परिस्थितिर आधुनिकीकरण आम एजेंडार प्राथमिकता, काश्मीर विच्छिन्नतावादी उपर लगाम लागू, पाकिस्तान आज विश्व एकुटिया हो जाए बोली अमित शाह कहते। 6000 रुपया 10 साल पहले अगर इस प्रकार के कठोर कदम उठाने की शुरुआत हुई होती तो आज दोनों हादसे होते ही नहीं। सर्जिकल स्ट्राइक या एयर स्ट्राइक और उससे बड़ी स्ट्राइक, एक भी निर्णय, एक भी कदम हमारी ओर से शुरुआत नहीं है। मगर भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने आतंकवाद के खिलाफ लड़ने का नजरिए में बदलाव किया है। हरेक घटना के बाद उनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाता है, और जहां से आतंकवाद शुरू होता है वहीं मर्म स्थान पर चोट करने की शुरुआत भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार। ये अप्रोच का जो अंतर है, मैं मानता हूं यही इसका समाधान है। हम किसी की सोच नहीं बदल सकते, क्योंकि ये सोच जहां पनपती है वहां हिंदुस्तान का संविधान के दायरे में नहीं है। मगर जहां पर पनपती है वहां आपने आत्मरक्षा की अधिकार का उपयोग करते हुए हम उस पर चोट जरूर कर सकते हैं, और ये करने की शुरुआत भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने की है। चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक हो, चाहे एयर स्ट्राइक हो, इसी का द्योतक है कि अब किसी को बख्शा नहीं जाएगा।